जय सिया राम। श्री रामचरितमानस अयोध्या कांड दोहा नंबर 60 से अर्थ सहित पढ़कर सुना रहे हैं। चैनल को सपोर्ट करें। मंगल भवन अमंगल हारे, द्रवहु से दशरथ अजर विहारी। राम सिया राम, जय जय राम। आज का प्रसंग है श्री राम सीता जी संवाद। कहि प्रिय बचन विवेक में, कीनु मात परितोष। लगे प्रबोधन जान के, प्रगट विपिन गुण दोष। विवेक में प्रिय वचन कहकर माता को संतुष्ट किया। फिर वन के गुण दोष प्रकट करके वे जानकी जी को समझाने लगे। मास पुराण 14वां विश्राम। मातु समीप कहत सकुचाहे, बोले समयो समुझ मन माहे। राजकुमार सिखावन सुनहु, आन भात जिय जन कछु गुनहु। माता के सामने सीता जी से कुछ कहने में सकुचाते हैं, पर मन में ये समझ कर कि ये समय ऐसा ही है, वे बोले, हे राजकुमारी मेरी सिखावन सुनो, मन में कुछ दूसरी तरह न समझ लेना। आपन मोर निक जो चहु, बचन हमार मान ग्रह रहु। आयसु मोर सास सेवकाई, सब विध भामिन भवन भलाई। जो अपना और मेरा भला चाहती हो तो मेरा वचन मानकर घर रहो। हे भामिनी, मेरी आज्ञा का पालन होगा, सास की सेवा बन पड़ेगी, घर रहने में सभी प्रकार से भलाई है। यही ते अधिक धर्म नहीं दूजा, सादर सास ससुर पद पूजा। जब जब मातु करें सुधि मोरी, होय प्रेम विकल मति भोरी। आदर पूर्वक सास ससुर के चरणों की पूजा सेवा करने से बढ़कर दूसरा कोई धर्म नहीं है। जब जब माता मुझे याद करेगी और प्रेम से व्याकुल होने के कारण उनकी बुद्धि भोली हो जाएगी, वे अपने आप को भूल जाएगी। तब तब तुम कही कथा पुरानी, सुंदरी समझायो मृदुबानी। कहूँ सुभाय सपत सदमोही, सुमुख मात हित राखहु तोही। कहूँ सुभाय सपत सत मोही, सुमुख मात हित राखहु तोही। हे सुंदरी, तब तब तुम कोमल वाणी से पुरानी कथाएं कह कह कर इन्हें समझाना। हे सुमुखी, मुझे सैकड़ों सौगंध है, मैं ये स्वभाव से ही कहता हूँ कि मैं तुम्हारे केवल माता के लिए ही घर पर रखता हूँ। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु से दशरथ अजर विहारी। राम सिया राम, जय जय राम। गुरु सुतिम सम्मत धर्म फलो, पायहि विनय कलेश। हट बस सब संकट सहे, गालब नाहु सो नरेश। मेरी आज्ञा मानकर घर में रहने से गुरु और वेद के द्वारा सम्मत धर्म के आचरण का फल तुम्हें बिना ही क्लेश के मिल जाता है। किंतु हट के बस होकर गालब मुनि और राजा नाहुस आदि सबने संकट ही सहे। मैं पुण्य करे प्रवान पितुबानी, बेग फिर अब सुन सुमुख सयानी। दिवस जात नहीं लागहि बारा, सुंदरी सिखावन सुनो हमारा। हे सुमुखी, हे सयानी, सुनो, मैं भी पिता के वचनों को सत्य करके सीख ही लौटूंगा। दिन जाते देर नहीं लगेगी। हे सुंदरी, हमारी ये सीख सुनो। जो हट करहु प्रेम बस बामा, तो तुम दुख पाउब परिणामा। कानन कठिन भयंकर भारे, घोर घाम हिम बारे बयारी। हे बामा, यदि प्रेम बस हट करोगी तो तुम परिणाम में दुख पाओगी। वन बड़ा कठिन, कलेशदायक और भयानक है। वहाँ की धूप, जाड़ा, वर्षा और हवा सभी बड़े भयानक हैं। कुश कंटक मग का कर नाना,
चलब पयाद बिन पद ताना। चरण कमल मृदु मंज तुम्हारे, मार्ग अगम भूमि धर भारे। रास्ते में कुछ कांटे और बहुत से कंकड़ हैं, उन पर बिना जूते के पैदल ही चलना होगा। तुम्हारे चरण कमल कोमल और सुंदर हैं और रास्ते में बड़े बड़े दुर्गम पर्वत हैं। कंदर को नदी नद नारे, अगम अगाध न जाय निहारे। कंदर खो नदी नद नारे, अगम अगाध न जाय निहारे। भालू बाघ बक के हरि नाना, करहि नाद सुन धीरज भागा। पर्वतों की गुफाएं, खो दर्रे, नदियाँ, नद और नाले ऐसे अगम और गहरे हैं कि उनकी ओर देखा तक नहीं जाता। रीछ, बाघ, भेड़िया, सिंह और हाथी ऐसे भयानक शब्द करते हैं कि उन्हें सुनकर धीरज भाग जाता है। मंगल भवन अमंगल हारे, द्रवहु से दशरथ अजर बिहारी। राम सिया राम जय जय राम। भूमि शयन बल कल बसन, असन कंद फल मूल। ते कि सदा सब दिन मिले, सब समय अनुकूल। जमीन पर सोना, पेड़ों की छाया के वस्त्र पहनना और कंद मूल फल का भोजन करना होगा। वे भी क्या सदा सब दिन मिलेंगे? सब कुछ अपने अपने समय के अनुकूल ही मिल सकेगा। नर आहार रजनी चर चरहि, कपट बेस विध कूटिक करहि। लागहि अति पहार कर पानी, विपिन विपत नहीं जाय बखानी। मनुष्यों को खाने वाले निशाचर राक्षस फिरते रहते हैं, करोड़ों प्रकार से कपट रूप धारण कर लेते हैं। पहाड़ का पानी बहुत ही लगता है, वन की विपत बखानी नहीं जा सकती। ब्याल कराल बिहग बन घोरा, निश्चर निकर नार नर चोरा। डर पहि धीर गहन सुध आए, मृगलोचन तुम धीर सुभाए। वन में भीषण सर्प, भयानक पक्षी और स्त्री पुरुषों को चुराने वाले राक्षसों के झुंड रहते हैं। वन की भयंकरता याद आने मात्र से धीर पुरुष भी डर जाते हैं। फिर हे मृग मोचनी, तुम तो स्वभाव से ही डरपोक हो। हंस गवनी तुम नहीं बन जोगो, सुन अप जस मोय दिखाए लोगो। हंस गवनी तुम नहीं बन जोगो, सुन अप जस मोय दई है लोगो। मानस सलिल सुधा प्रतिपाले, जिय की लवन पयोध मराले। हे हंस गमनी, तुम बन की योग्य नहीं हो। तुम्हारे बन जाने की बात सुनकर लोग मुझे अपयश देंगे, बुरा कहेंगे। मानसरोवर के अमृत के समान जल से पली हुई हंसनी कहीं खारे समुद्र में जी सकती है। 9 रसाल बन बिहरन सीला, सोह की कोकिल विपिन करीला। रहो भवन यस हृदय विचारे, चंद बदन दुख कानन भारी। नवीन आम के वन में विहार करने वाली कोयल क्या करील के जंगल में शोभा पाती है? हे चंद्रमुखी, हृदय में ऐसा विचार कर तुम घर पर ही रहो, वन में बड़ा कष्ट है। मंगल भवन अमंगल हारे, द्रवहु से दशरथ अजर बिहारी। राम सिया राम जय जय राम। सहज सुहृदय गुरु स्वामी सिख, जो न करे सिर मान। सो पछताए अघाय और अवश्य हो हितहान। स्वाभाविक ही हित चाहने वाले गुरु और स्वामी की सीख को जो सिर चढ़ाकर नहीं मानकर वे हृदय में भरपेट पछताता है और उसके हित की हानि अवश्य होती है। सुन मृदु बचन मनोहर पी के, लोचन ललित भरे जल सिय के। शीतल सेक दाहक भय कैसे, चकहीं शरद चंदनिस जैसे। प्रीतम के कोमल तथा मनोहर वचन सुनकर सीता जी के सुंदर नेत्र जल से भर गए।
श्री रामचंद्र जी की ये शीतल सीख उनको कैसी जलाने वाली हुई, जैसे चकवी को शरद ऋतु की चांदनी रात होती है। उतरू नयाव बिकल बय देहि, तजन चहत सुच स्वामी सनेहि, बर बस रोक बिलोचन बारी, धर धीरज उरे अभिनीश कुमारी। जानकी जी से कुछ उत्तर देते नहीं बनता। वे ये सोचकर व्याकुल हो उठी कि मेरे पवित्र और प्रेमी स्वामी मुझे छोड़ जाना चाहते हैं। नेत्रों के जल आंसुओं को जबरदस्ती रोककर वे पृथ्वी की कन्या सीता जी हृदय में धीरज धरकर लाग सास पग कह कर जोरी, क्षम विदेव बड़े अभिनय मोरी, दीन प्राण पति मोय सिख सोई, जे विध मोर परम हित होई। सास के पैर लगकर हाथ जोड़कर कहने लगी, हे देवी, मेरी इस बड़ी भारी ठिठाई को क्षमा कीजिए। मुझे प्राण पत्नी वही शिक्षा दी है जिसे मेरा परम हित हो। मैं पुण्य समुझ दीख मन माही, पिय वियोग सम दुख जग नाही। परंतु मैंने मन में समझकर देख लिया कि पति के वियोग के समान जगत में कोई दुख नहीं है। मंगल भवन अमंगल हारे, द्रवहुष दशरथ अजर बिहारी। राम सिया राम जय जय राम। प्राणनाथ करुणायतन, सुंदर सुखत सुजान, तुम बिन रघुकुल कुमुद विदो, सुरपुर नरक समान। हे प्राणनाथ, हे दया के धाम, हे सुंदर, हे सुखों को देने वाले सुजान, हे रघुकुल रूपी कुमुद के खिलाने वाले चंद्रमा, आपके बिना स्वर्ग भी मेरे लिए नरक के समान है। मातु पिता भगनी प्रिय भाई, प्रिय परिवार सुहृदय समुदाय, सास ससुर गुर सजन सहाय, सुत सुंदर सुशील सुखदाई। माता पिता बहन प्यारा भाई प्यारा परिवार, मित्रों का समुदाय, सास ससुर गुर स्वजन बंधु बांधव, सहायक और सुंदर, सुशील और सुख देने वाला पुत्र। जहाँ लगी नाथ नेह अरुणाते, पिय बिनुति तरन्युते ताते, तनु धनु धाम धरनपुर राजू, पति विहीन सभी शोक समाजू। हे नाथ, जहाँ तक स्नेह और नाते हैं, पति के बिना स्त्री को सभी सूर्य से भी बढ़कर तपाने वाले हैं। शरीर, धन, घर, पृथ्वी, नगर और राज, पति के बिना स्त्री के लिए यह सब शोक का समाज है। भोग रोग समभूषण भारू, जम जात ना सरिस संसारू। प्राणनाथ तुम बिन जग माही, मोह कहु सुखद कतहु कछु नाही। भोग रोग के समान है, गहने भार रूप है और संसार यम यातना नरक की पीड़ा के समान है। हे प्राणनाथ, आपके बिना जगत में मुझे कहीं कुछ भी सुखदाई नहीं है। जैसे जिए बिनु देह नदी बिनु बारी, तैसहि नाथ पुरुष बिन नारी। नाथ सकल सुख साथ तुम्हारे, शरद विमल विध बदन निहारे। जैसे बिना जीव के देह और बिना जल के नदी, वैसे ही हे नाथ बिना पुरुष के स्त्री है। हे नाथ, आपके साथ रहकर आपका शरद पूर्णिमा के निर्मल चंद्रमा के समान मुख देखने से मुझे समस्त सुख प्राप्त होंगे। मंगल भवन अमंगल हारे, द्रवहुष दशरथ अजर बिहारी। राम सिया राम जय जय राम। खग मग परिजन नगर वन, बल कल बिमल दुकूल। नाथ सात सुर सदन सम, परन साल सुखमूल। हे नाथ, आपके साथ पक्षी और पशु ही मेरे कुटुंबी होंगे। वन ही नगर और वृक्षों की छाल से निर्मल वस्त्र होंगे और पर्णकुटी पत्तों की बनी हुई झोपड़ी ही
स्वर्ग के समान सुखों की मूल होगी। बोलो सियावर रामचंद्र की जय।